एक जंगल में एक विशाल पक्षी गरुड़ रहता था, जो सभी जानवरों का रक्षक माना जाता था। एक दिन शेर राजा शिकार करते हुए घायल हो गया। उसकी हालत गंभीर थी और कोई भी जानवर उसकी मदद करने की हिम्मत नहीं कर रहा था। तभी गरुड़ ने देखा कि शेर दर्द में तड़प रहा है। वह तुरंत नीचे उतरा, शेर को अपने मजबूत पंजों में सावधानी से पकड़ा और आसमान की ओर उड़ गया। गरुड़ शेर को सीधे शहर के पशु अस्पताल ले गया। वहां डॉक्टरों ने तुरंत इलाज शुरू किया। कुछ ही दिनों में शेर स्वस्थ हो गया। उसने गरुड़ का धन्यवाद किया और कहा, तुम सच्चे राजा हो, जो सबकी परवाह करता है।